आज दोस्तों मल्लू इलेक्ट्रॉनिक में स्वागत है। जानिए दोस्तों एलईडी बल्ब को किस तरह रिपेयर करते हैं। चलिए आपको बता देते हैं। सबसे पहले एलईडी बल्ब को बाहर खोल कर निकाल लीजिएगा। और जो एलईडी बल्ब को देख रहे हैं, एक चिमटा की मदद से एक एलईडी बल्ब को चेक कीजिएगा। या आपके पास मल्टीमीटर हो तो उससे कर सकते हैं। और आपको देखिए इस टाइप से इसको चेक करना है। चेक करके आराम से इसको बना सकते हैं दोस्तों। इसका वीडियो में डाल दिया हूँ, आप पूरा तरह से आप देख सकते हैं दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे लाइक और सब्सक्राइब करें दोस्तों। जय हिंद।